स्पेस में आवाज कैसी होती है। दोस्तों कई लोग ये मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज नहीं होती, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों स्पेस में आवाज साउंड इलेक्ट्रोवेव के फॉर्म में होती है और इसे रेडियो वेव के जरिए सुना जा सकता है। तो चलिए सुनते हैं हमारे सौर मंडल की कुछ प्लेनेट की आवाज। नंबर 1, सन की आवाज कुछ ऐसी होती है। नंबर 2, मरक्यूरी की आवाज। नंबर 3, ये है वीनस की आवाज। नंबर 4, ये है मार्स की आवाज। नंबर 5, और ये है हमारे अर्थ की आवाज। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो के लिए एक लाइक जरूर करें और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पर क्लिक करें।